अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इंसान चोरी करते हैं ये तो आपने सुना होगा। इनफैक्ट बंदर भी चोरी कर ही लेते हैं। लेकिन अगर मैं कहूँ कि एक चिड़िया चोर है तो ये आपको बहुत ही स्ट्रेंज लगेगा। चिड़िया की चोरी देखने से पहले चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। जी हाँ, इस वीडियो में मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ कि इस शख्स ने 1 साल की मुसलसल ट्रेनिंग के बाद इस चिड़िया को चोरी के लायक बना दिया और ये चिड़िया बड़ी सफाई से चलते फिरते लोगों की जेबें साफ कर रही है।